फ्रेंड्स, ग्लोब ऑफ बर्ड्स में आपका बहुत बहुत स्वागत। तो दोस्तों, आजकल आपने बर्ड फ्लू का नाम काफ़ी ही सुना होगा। ये बर्ड फ्लू एक ऐसी बीमारी है जो तेज़ी से बर्ड्स में फैलती है और अचानक से एक एक करके बर्ड्स की मौत होनी शुरू हो जाती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बर्ड फ्लू से आपके पैरट को बचाने के लिए मैं कुछ टिप्स बताऊंगा। प्लीज़ दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। सबसे पहले तो अगर आप अपने बर्ड को घर के अंदर ही रखते हो तो ऐसे बर्ड को ये बर्ड फ्लू होने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। इस बर्ड फ्लू के दौर में आपको कोई भी नया बर्ड खरीद के घर पर नहीं लाना है। अगर आप नया बर्ड घर पर लाओगे तो हो सकता है कि उस नए बर्ड को बर्ड फ्लू हुआ हो और उस नए बर्ड की वजह से आपके पुराने बर्ड्स भी इन्फेक्टेड हो सकते हैं। अगर आपने नया बर्ड खरीदा है तो उस नए बर्ड को अपने पुराने बर्ड से दूर रखें। उस नए बर्ड को कम से कम 10 दिनों के लिए एक अलग जगह ही रखें। अगर आप अपने बर्ड्स को घर के बाहर रखते हो तो हो सकता है कि कोई वाइल्ड बर्ड आपके बर्ड केज के पास आए, जिसकी वजह से आपके बर्ड्स इन्फेक्टेड हो सकते हैं। तो आपको ऐसा कुछ करना होगा जिससे आपके बर्ड्स के केज के पास कोई वाइल्ड बर्ड ना पहुंच सके। तो बेसिकली आपको आपके बर्ड्स को वाइल्ड बर्ड्स से दूर ही रखना है, क्योंकि वाइल्ड बर्ड्स इधर उधर काफ़ी घूमते रहते हैं तो उनमें बर्ड फ्लू के इन्फेक्शन होने की काफ़ी संभावना होती है। अगर आपके बर्ड्स में से कुछ बर्ड्स आपको बीमार लग रहे हैं तो तुरंत उनको सेपरेट कीजिए। उनको सेपरेट केज में रखकर उन पर अच्छी ट्रीटमेंट कीजिए। आप जब अपने बर्ड्स को खाना वगैरह देते हैं या बर्ड्स के साथ खेलते हैं तो उससे पहले आप अपने हाथ अच्छे से क्लीन कीजिए और आपको अपने बर्ड्स के केज को काफ़ी साफ सुथरा रखना पड़ेगा। जरा भी गंदगी होने मत देना। रोजाना आपको केज साफ रखना चाहिए और आप बर्ड्स को जिस बर्तन में खाना और पानी दे रहे हैं वो बर्तन भी आपको रोज़ाना क्लीन करने होंगे। तो दोस्तों, ये कुछ पॉइंट्स थे बर्ड फ्लू से बर्ड को बचाने के लिए। तो दोस्तों, आपके बर्ड्स का अच्छा से ख्याल रखिए, आपका भी अच्छा से ख्याल रखिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें।